प्रकार के टॉपिक हैं और बहुत बार ऐसे लोग आके क्वेश्चंस करते हैं। और ये जो आपके जॉइंट है, नी जॉइंट है, यानी कि जो ठेहुना है वहाँ पर कट कट की आवाज़ आती है, पैर सीधा करते हैं या किसी भी प्रकार के जॉइंट है, चाहे वो गर्दन का हो, शोल्डर्स का हो या फिर अंगुली का स्टेज है, उसमें अगर आपके जो कट कट की आवाज़ आती है, चट चट की आवाज़ आती है, तो क्या वो नॉर्मल होता है या कितने टाइप्स के होता है? क्या इससे आपको डॉक्टर्स की सलाह लेनी चाहिए या किन कारणों से हो रहा है, इसके पीछे रीजन क्या है, क्या फ्यूचर में इससे नुकसान होगा? इन सारे तथ्यों में बात करूंगा। दोस्तों, ये जो कट करती है, चाहे वो रिस्ट जॉइंट ही क्यों ना हो, लेकिन सारे तथ्य पर हम बात करेंगे। तो मैं कहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखें ताकि एक एक जानकारी, इससे घबराने की क्या क्या बातें हैं उन सारे तथ्य से बताऊंगा। क्योंकि ये वीडियो जब देखते हैं तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये नॉर्मल होता है या एबनॉर्मल होता है, क्या फ्यूचर इससे नुकसान होगा कि नहीं, इन सारे तथ्य में बात करूंगा। तो आइए, जब आप चलते हैं ना, तो चलते हैं या पोस्चर चेंज करते हैं, यानी कि इस करवट में सोए हुए हैं, अगर आप इस करवट में होते हैं या फिर जब उंगलियां बजाते हैं, उंगलियां चटकाते हैं, तो इस तरह से जो आवाज़ आता है उसको हम लोग मेडिकल वर्ड में क्रिप्टस कहते हैं। दोस्तों, ये क्रिप्टस क्यों होता है? देखिए, क्रिप्टस होने के कारण से जब आप बहुत देर तक बैठते रहते हैं और बैठने के बाद अगर आप चलते हैं या फिर बहुत ज़्यादा ज़ोर से एक्सरसाइज करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा हंफी लेते हैं, तो ये बोन को जो स्टर्नेस होता है उसको रिलीज करने के लिए जब हम खींचते हैं या पैर को सीधा करते हैं या पोस्चर को बदलते हैं, तो ये क्या होता है, चट चट की आवाज़ आता है। दोस्तों, ये होने के कारण क्या, आइए थोड़ा सा पहले ये जान लें कि हम बोन के बनावट जान लें, जॉइंट की बनावट। दोस्तों, जहाँ भी जॉइंट होता है उसके ऊपर एक बोन होता है, एक नीचे बोन होता है, बीच में क्या होता है, जॉइंट होता है। जॉइंट के कवरिंग के लिए वहाँ पे क्या होता है, कार्टिलेज लगा रहता है, दोनों जॉइंट को पकड़ के रखता है। और कार्टिलेज को जो संग्रहित करने के लिए वहाँ पर लिगामेंट होता है, और ये लिगामेंट के जो अंदर है वो क्या होता है, साइनोवियल फ्लूइड होता है। ये साइनोवियल फ्लूइड क्या करता है, हमारे जो पोस्चर्स है उसको मोमेंटम में काम करता है। और सारे को कवरिंग करने के लिए जो बोन के ऊपर है कैप्सूल लगा होता है, जो बोन के को रक्षा प्रदान करता है। ऐसा नहीं कि मेल में होता है दोस्तों, मेल एंड फीमेल दोनों में होता है। और आमतौर पर देखा जाए तो ज़्यादातर जो है 60 साल की बाद, यानी जो बुजुर्ग होते हैं उनमें होता है। लेकिन आजकल के दौर में बोन इतना वीक होता जा रहा है लोगों का, ये जहाँ तक देखने को मिल रही है कि आप यंग अवस्था में भी मिल रहा है, प्री मैच्योर एज में भी ये ऐसा देखने को मिला जा रहा है। दोस्तों, अब जानते हैं कि क्रिप्टस जो होता है वो क्रिप्टस कितने टाइप्स का होता है। दोस्तों, जो क्रिप्टस जो हमारा होता है वो मुख्यतः 4 टाइप्स होता है, जिसमें नंबर 1 आता है बोन क्रिप्टस। दोस्तों, बोन क्रिप्टस बोले तो बोन क्रिप्टस में अगर आपकी बोन से, यानी कि जॉइंट से, यानी कि हड्डी से जब आवाज़ आ रही है, चट चट की आवाज़ आ रही है, जिससे हम लोग बोन क्रिप्टस के नाम से जानते हैं। दोस्तों, दूसरी बात करें तो क्रिप्टस ऑफ बर्साइटिस। बर्साइटिस बोले तो आपके जो बोन के बगल में छोटे छोटे सेक लगे होते हैं, अगर उसमें से किसी भी प्रकार की चटचट की आवाज़ आती है तो उसको हम ब्रोंटाइटिस बोलते हैं, क्रिप्टस ऑफ ब्रोंटाइटिस बोलते हैं। दूसरी बात करें हम तो दूसरा होता है जॉइंट क्रिप्टस। दोस्तों, जॉइंट क्रिप्टस की बात करें, अगर आपके जॉइंट से चटचट की आवाज़ आता है तो उसको जॉइंट क्रिप्टस कहते हैं। यानी कि दोनों बोन के बीच में जो जॉइंट्स होती है, अगर वहाँ से जैसे पैर को आप जोर से धक्का मारे तो क्या करता है, चट से आवाज़ कर रहे हैं, यानी कि पैर को मोड़े हुए और अचानक से पैर उठाते हैं तो भी आपको ये आवाज़ चटचट की आती है, तो इसको हम लोग जॉइंट क्रिप्टस कहते हैं। दोस्तों, चौथा और सबसे आखिरी जो होता है क्रिप्टस ऑफ टेनोसाइनोवाइटिस। दोस्तों, इसमें जो सोनोवियल फ्रूट्स होते हैं वो सोनोवियल फ्रूट्स में इन्फेक्शंस हो जाता है, और किसी भी कारण बस इन्फेक्शंस होगा तो स्वाभाविक से जो वहाँ पर स्वेलिंग होगा, तो ये स्वेलिंग जब आप पैर सीधा करते हैं तो वहाँ पर भी दर्द होता है। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पहले बताया, जो बोन के अंदर जो आपका साइनोवियल फ्लूइड होता है, अगर उसमें किसी भी प्रकार के अगर नाइट्रोजस बॉवेल्स बन जाता है तो नाइट्रोजन जब रिलीज होता है तो कार्टिलेज में आकर जम जाता है। जब कार्टिलेज में जमेगा तो स्वाभाविक सी चीज़ है, जब आप पैर को स्ट्रेच करेंगे तो नाइट्रोजस बॉवेल और साथ ही साथ आपका सोनोवियल फ्लूइड जब एक साथ ऐड होगा तो जब खींचेंगे ना तो आपको आवाज़ आएगा, कट की आवाज़ आएगा। दोस्तों, ये होना ये कॉमन सी है, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा देर से चलते हैं या कभी बोन इंजरी हुआ है या आप कभी प्लास्टर हुआ है, अगर टूट फूट गया है, तो इसकी वजह से भी होता है। अगर सही से नहीं जुटा हो तो भी इसके कारण भी ऐसे आते हैं। दोस्तों, विज्ञान ऐसा मानती है कि नाइट्रोजनियस पदार्थ और आपका सोनोवियल फ्लूइड अगर दोनों एक साथ अगर मूव करती है तो भी आपको ऐसे चट की आवाज़ आएगी। दोस्तों, एक आवाज़ आने के ये भी कारण हो सकता है कि आपका जो अंदर लिगामेंट है, टेंडन से अगर दोनों एक जगह टकराती है और उसमें किसी भी प्रकार का फ्रूट्स अगर ऐड हो जाती है तो भी आपको ऐसे चट की आवाज़ आती है कि ये लिगामेंट से आ रही है, टेंडन से आ रही है, या जॉइंट से आ रहा है, या स्वेलिंग के कारण आ रहा है,
तो इन सारे को ध्यान देने योग्य बात यह है कि अगर आपको लिगामेंट में इंजरी हुई है और लिगामेंट में इंजरी के बाद अगर उसका सही से हीलिंग नहीं हो रही है और वो पेन के साथ साथ स्वेलिंग भी आ रही है, तो आपको डॉक्टर से दिखाने की ज़रूरत है। मगर ऐसा कुछ कारण नहीं है और आपको चट की आवाज़ आ रहा है, आप उंगली बजा रहे हैं, बज रहा, अपने फिंगर्स बजा रहे हैं, बज रहा, आपकी जो नी ज्वाइंट है उसको बजा रहे हैं तो बज रहा, तो इससे किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं होता है, ये नॉर्मल से करेगी। आवाज़ सिर्फ नी ज्वाइंट से नहीं आती, आपके शोल्डर से भी आती है, आपके नेक से भी आती है। तो अगर इस तरह से आवाज़ आ रही है, अगर उससे पेन नहीं हो रहा है, स्वेलिंग नहीं है, तो इसे नॉर्मल है, इससे कोई बड़ी बीमारी होने की कोई संभावना नहीं है। आपके ज्वाइंट अगर टेढ़ा मेढ़ा भी हो गया है तो भी आपको चट की आवाज़ आती है। दोस्तों अभी भी समझिए, अगर ज्वाइंट आपका टेढ़ा मेढ़ा है, बोन क्रिप्टस है, ज्वाइंट क्रिप्टस हो, लिगामेंट का हो, तभी ऐसा होता है। दूसरी बात करें, अगर आपका ज्वाइंट डिसलोकेशन हो गया, यानी कि जो ये पॉइंट से दोनों पॉइंट के बीच अगर अलग अलग हो गया है, तो भी ऐसे देखने को मिलता है, तो इससे भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात करें, अगर आपका ज्वाइंट ढीला हो गया, ये बड़ी बस क्वेश्चन कर रहा हूँ कि अगर आपका ज्वाइंट जो है आपका ज्वाइंट है ढीला हो गया है, यानी कि बोन आपका वीक है और मसल्स वहाँ पर वीक है, यानी मैग्नीशियम के आपके शरीर में कमी है, तो भी आपको चट की आवाज़ आती है। दोस्तों यहाँ तक कि मैं समझ पा रहा हूँ कि आप चट की आवाज़ को पूर्ण रूप से समझ पा रहे होंगे, लेकिन आपको डॉक्टर से कब मिलना चाहिए? जब आपका ज्वाइंट टेढ़ा मेढ़ा के साथ साथ स्वेलिंग भी है, पेन भी, अत्यधिक दर्द पे, आप चल नहीं पा रहे हैं, लंगड़ा रहे हैं, तो आपको डॉक्टर से दिखाना चाहिए। ये आवाज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में आ रही है और साथ में आपको चलने में प्रॉब्लम हो रही है, बैठने में प्रॉब्लम हो रही है, आप स्टेज करते उसमें प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको डॉक्टर से दिखानी चाहिए। दोस्तों ये बड़ी बीमारी नहीं होता है, ये बहुत बार ऐसे लोग आकर हमसे क्वेश्चन करते थे, तो मैं सोचा कि इस टॉपिक पे बात करूं। दोस्तों ये बहुत ही कॉमन है, अगर आपको चट की आवाज़ नॉर्मली आ रही है, इससे कोई बीमारी होने की खतरा नहीं है, ये नॉर्मल है। दोस्तों अगर चट कट की आवाज़ में ये वीडियो समझने में आपको हेल्प करता, तो मैं चाहूँगा इस वीडियो को शेयर करें ताकि और सारे लोग